हम गोवा जा रहे हैं और आपको तो पता ही है गोवा क्यों जाते हैं। गोवा में जाके देखो हम क्या दिखाएंगे, तो फॉलो करो। दोस्तों फाइनली गोवा पहुंच गए। देखो कितना खूबसूरत है। क्या आप एक बंदर के साथ डेट पे जाओगी? पैसा हो तो किसी के साथ भी जाऊंगी। पैसा तो बहुत है। भाई गोवा में ऐसे ही सीन्स मिलते हैं, मास्ट पार्टी चल रही है। ऐसे ही नज़ारे देखने हैं तो फॉलो करो भाई लोग।